इस चैनल पर जो सूचनाएं प्रेषित की जा रही है वह आयुर्वेदिक आदि की पुस्तकों व प्रचलित मान्यताओं पर आधारित है। इनको उपयोग में लाने से पहले उचित वैद्य आदि से परामर्श करके प्रयोग में लाना चाहिए। इसकी कोई जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। प्रस्तुतकर्ता डॉक्टर भानु प्रताप तिवारी BAMS। वक्ष रोग पार्ट 1 खांसी में प्रयोग हेतु कुछ आयुर्वेदिक चिकित्सा योग। नंबर 1 कसौंदी की 8 से 10 ताज़ी फलियों को सेंककर खाने से खांसी मिटती है। नंबर 2 कुल्थी को भूनकर पीसकर 2 से 4 ग्राम की मात्रा में खाने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 3 कूट के चूर्ण को पान में रखकर चबाने से खांसी मिटती है। नंबर 4 2 से 4 ग्राम तोरई बीज चूर्ण में शहद मिलाकर सेवन करने से खांसी मिटती है। नंबर 5 से 10 छुहारे 1 ग्राम शतावरी चूर्ण तथा मिश्री को मिलाकर दूध में पकाकर पिलाने से सूखी खांसी मिटती है। नंबर 6 500 मिलीग्राम से 1 ग्राम तक खदिरसार का सेवन दही के साथ करने से वातज खांसी में लाभ होता है। नंबर 7 500 मिलीग्राम खदिरसार में 500 मिलीग्राम हल्दी तथा 500 मिलीग्राम मिश्री मिलाकर खाने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 8 गाजर के स्वरस में मिश्री मिलाकर चटनी बना लें। अब इसमें काली मिर्च बुरककर चटाने से खांसी में लाभ होता है। कफ आराम से निकल जाता है। नंबर 9 काकोदुम्बर के 1 से 2 ग्राम कोमल पत्रों को पीसकर 100 से 200 मिली गाय के दूध में पकाकर उसमें 500 मिलीग्राम पिप्पली चूर्ण मिलाकर पीने से खांसी, सांस फूलना आदि रोगों में लाभ होता है। नंबर 10 रात को सोते समय थोड़े भुने हुए चनों को खाकर ऊपर से गुड़ खा लें, इससे खांसी में लाभ होता है। नंबर 11 पत्रगोभी के 5 से 10 मिली पत्रस्वरस को पिलाने से पुरानी खांसी मिटती है। नंबर 12 15 से 20 ग्राम गेहूं को 250 मिलीलीटर पानी में पकाकर 1/3 भाग शेष रहने पर उसमें स्वादानुसार सेंधा नमक मिलाकर पिलाने से खांसी मिटती है। नंबर 13 चिलगोजा की 5 से 10 ग्राम गिरी को पीसकर शहद मिलाकर सेवन करने से श्वास खांसी में लाभ होता है।